हेलो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी A73 एक हैंडसेट आया है जो डेड कंडीशन में है। तो मैंने डीसी रीडिंग जब चेक किया तो इसका रीडिंग स्टक हो रहा था। आप देख सकते हैं हमारा रीडिंग स्टक है और चार्जिंग भी 0.1 एम्पियर कंज्यूम हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम सीपीयू से आती है। मैंने इसका सीपीयू रिमूव कर लिया है और ये वाइट पेस्टेड आता है। तो मैंने सीपीयू को साफ़ करके रिवोल्व करके लगा दिया और ये हमारा फ़ोन कंप्लीट ऑन हो गया। अगर आपको भी इसी तरह से रिपेयरिंग करवाना है तो हमारे शॉप पे विज़िट कर सकते हैं आप।